मुंबई में आखिरकार प्री मानसून बारिश की शुरुआत हो गई है। शुक्रवार को शहर के कई इलाकों में हल्की बारिश दर्ज की गई, जिससे लोगों को गर्मी से राहत मिली। मुलुंड, भांडुप, कांजूरमार्ग और पूर्वी उपनगरों के कई हिस्सों में बारिश होने की खबर है। अचानक बदले मौसम के कारण कई जगह तेज हवाएं और बादल भी देखने को मिले। भारतीय मौसम विभाग यानी IMD के अनुसार 22 से 25 मई के बीच मुंबई, ठाणे और पालघर में हल्की बारिश और गरज के साथ बौछारें पड़ सकती हैं। मौसम विभाग का कहना है कि यह प्री मानसून गतिविधियां हैं, जो आने वाले मानसून का संकेत मानी जा रही हैं। बारिश के बाद तापमान में हल्की गिरावट भी दर्ज की गई है। हालांकि कुछ इलाकों में ट्रैफिक की रफ्तार धीमी हुई, लेकिन लोगों ने गर्मी से मिली राहत का स्वागत किया। फिलहाल अगले कुछ दिनों तक मौसम इसी तरह बदला रह सकता है। कर रहे हैं